ये सर देखो पत्ती काट के पूरी, यहाँ से पत्ती काट के यहाँ तक, है ना, ये सारे यू बदले हैं देखो, यहाँ से लेके ये सब देख रहे हैं ना सर, ये बदले देखिए हैं, जब जाके काम हुआ है। क्योंकि पहले आपकी यहाँ से लीकेज हो रही थी, यहाँ से, अब उसके लिए ये सब काटेंगे ऊपर से, जब ही वो बीच में से निकले। ठीक है सर। और गैस वगैरह भर दिया, ओके कर दिया। एसी जा रहे हैं बच्चे एसी लगाने के लिए, जाओ।